ये एसी वोल्टास कंपनी की है। इसमें एक कूलिंग की प्रॉब्लम है। जब हमने प्रेशर डाल कर चेक करा तो यहाँ से लीकेज है, देख पा रहे हैं। बिल्कुल माइनर लीकेज है, सारा गैस यहाँ से निकल चुका है। तो हम प्रेशर उड़ा के अब इसे हम ब्रीजिंग करेंगे, प्रॉपर ब्रीजिंग। तो अच्छी तरीके से हमने इसमें प्रॉपर ब्रीजिंग कर दिया है कि दोबारा लीक ना हो यहाँ से। तो इसमें 500 प्रेशर होल्ड कर दिया है हमने। यहाँ से जब हमने चेक करा तो लीक नहीं है, अच्छी तरीके से ब्रीजिंग हो चुकी है। इसमें R22 है 750 ग्राम, तो हम इसमें R22 डालेंगे। तो बैकिंग करके हम इसमें गैस डाल रहे हैं। स्टेलिंग प्रेशर 60% होना चाहिए R22 मैक्सिमम। पर आइस आने लगे, हल्की हल्की कूलिंग भी आने लगी। जैसे ही आइस खत्म